ये गए सोम रुके टेंशन। भाई भैया जाने का दिल करेगा, यहाँ से निकल जाओ, पकड़े जाएंगे। और तभी माँ अचानक देखा सासू माँ सामने जाके ट्रक रोने का रिएक्शन है, रोलिंग एंड एक्शन। सासू माँ कहीं गायब हुई, हवा में गई और सामने जाके खड़ी हो गई। सोम की लाइन की, माँ हम जानते कि आप यहीं कहीं आसमान से भी हमें देख रहे हैं। माँ के रिएक्शन से आपने एहसास किया। माँ ने बोला हम तोरे सामने है रे। ये चल रहा था कि अचानक देखा सोम वहाँ से निकल गए और सासू माँ भी गई आपकी अपनी लाइन। और सासू माँ को हमने ब्याह में लहंगा देना याद नहीं आया? टिंकल जी को लहंगा दे दो ना, थोड़ा वो सोम जी को और सासू माँ को हमरे ब्याह में लहंगा देना याद नहीं आया। और वैसे भी अगर सोम जी का ब्याह ना होता दूसरा तो कौन जानता ही नहीं है। ये है बाबूजी बोले लिटिल इमोशनल। बाबूजी एकदम ही सही कहते हैं। भगत से पहले और किस्मत से ज्यादा कभी औरों को कुछ नहीं होता। और सासू माँ का लहंगा हमकी किस्मत में नहीं था, टिंकल जी की किस्मत में था। और एक्शन सर आप देखें तो सर देखें तो सासू माँ के लहंगे में टिंकल जी कैसी लग रही है? हाँ कुछ नहीं दिख रहा है वैसे। क्या करें?